Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। स्वागत है आप सभी का मिश्रा जी टेक्निकल यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं बात करूंगा कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स की, जो कि टाइपिंग टेस्ट देने जाने से पहले ध्यान में रखना आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। दोस्तों, आप लोग जानते हैं NVS का एडमिट कार्ड आ गया है टाइपिंग टेस्ट के लिए, और आगे कुछ दिनों में KVS का भी एग्ज़ाम होगा टाइपिंग टेस्ट का, या फिर कोई भी एग्ज़ाम हो टाइपिंग टेस्ट का। आपके लिए इन टिप्सों का ध्यान में रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, जिनको आज की इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों, बिना देर करते हुए इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, टाइपिंग के लिए जो सबसे इम्पोर्टेंट बात है वो है रिलैक्स रहना। आपको एग्जामिनेशन हॉल में रिलैक्स रहना है, कूल माइंडेड रहना है। आपको प्रेशर बिल्कुल भी नहीं लेना है, क्योंकि मैक्सिमम लोगों का दोस्तों पहली बार टाइपिंग होती है, क्योंकि दूसरी या तीसरी बार में तो सबका निकल ही जाता है। तो मैक्सिमम लोग पहली बार टाइपिंग देने गए होते हैं। ऐसे में बहुत ज़्यादा प्रेशर रहता है, तरह तरह के ख्यालात आते हैं कि मेरा निकलेगा कि नहीं निकलेगा, कीबोर्ड कैसा मिलेगा, ये वो तमाम। तो दोस्तों, आपको ये सब फालतू की चीज़ें सोचनी ही नहीं है। आपको ठीक वैसे ही टाइपिंग वहाँ पर करना है जैसे कि आप टाइपिंग सेंटर पर या फिर अपने रूम पर प्रैक्टिस करके आए हैं। बिल्कुल प्रेशर नहीं, बिल्कुल कूल माइंडेड होके कौन क्या कर रहा है उससे कोई मतलब नहीं है आपको। दूसरी जो इम्पोर्टेंट चीज़ है दोस्तों, वो है कि आप जैसे ही सिस्टम पर आपको बैठाया जाता है तो सबसे पहले चेक कीजिए कि आपका कीबोर्ड ठीक से चल रहा है कि नहीं, सारी की अच्छे से प्रेस हो रही है कि नहीं। जैसे ही आपको कोई डाउट हो तुरंत चेंज करवा लीजिए कीबोर्ड। साथ ही में अपनी चेयर सिटिंग पोजीशन भी चेक कर लीजिए, कंफर्टेबल है कि नहीं, कुछ टूटा फूटा तो नहीं है, क्योंकि टाइपिंग करते समय सिटिंग पोजीशन बहुत ज़्यादा मायने रखती है दोस्तों। इस वजह से आप कीबोर्ड और चेयर तुरंत चेक कीजिए। तीसरी इंपॉर्टेंट बात दोस्तों, अगर टाइपिंग 10 मिनट या 15 मिनट या उससे ऊपर की है तो फिर स्टार्टिंग का 1-2 मिनट बहुत ज़्यादा मायने रखता है। इसमें दोस्तों आपको एक्यूरेसी पर ध्यान देना रहता है और धीरे धीरे टाइपिंग शुरू करनी होती है। बहुत से लोग क्या करते हैं, शुरुआत में ही खूब तेज़ी से शुरू कर देते हैं टाइपिंग, और फिर एरर आ जाती है। जहाँ शुरू लाइन में पहली दूसरी लाइन में एरर आना शुरू हुआ, तुरंत आपका माइंड डिस्टर्ब हो जाता है। उसके बाद फिर आगे की जितनी भी लाइनें होती हैं, हर दूसरी तीसरी लाइन में आपका एरर आना शुरू हो जाता है। तो ऐसे में दोस्तों, शुरू की जो 1-2 मिनट हों उनको आप आराम से टाइपिंग कीजिए और धीरे धीरे अपनी एक्चुअल स्पीड पर आइए शुरुआत के 1-2 मिनट। लेकिन ये तभी जब आपका 10 मिनट या 15 मिनट की टाइपिंग हो तब। 5 मिनट में आपको बिल्कुल भी इन सब चीज़ों को करने का मौका नहीं मिलेगा। जैसे ही शुरू होता है आपको तुरंत T20 मैच खेलना शुरू कर देना है। तो 5 मिनट में ये चीज़ें नहीं लागू होती हैं। 10 मिनट या 15 मिनट या उससे अधिक की टाइपिंग टेस्ट में आपको इसको ध्यान देना है। शुरुआत के 1 मिनट या 1.5 मिनट 2 मिनट जैसा आपका सेटअप हो, जैसी स्पीड हो। अगर आपकी स्पीड 45 से ऊपर है तब आप 2 मिनट शुरुआत कर ले सकते हैं आराम से। आपकी स्पीड तो अच्छी ही खींच सकते हैं बाद में। लेकिन आपका स्पीड अगर 35 है तो फिर आप 1 मिनट ही लीजिए सेटअप होने में। लेकिन शुरुआत का 1 मिनट स्लोली करना है। ये चीज़ें आपको ध्यान में देना है। बहुत ज़्यादा स्लो भी नहीं करना है, मीडियम में करना है और धीरे धीरे स्पीड को बढ़ानी है। लास्ट टाइम पर आपको ध्यान देना है कि लास्ट मिनट में आपको एक्यूरेसी की कोई चिंता नहीं होनी चाहिए, आपको बस स्पीड की चिंता होनी चाहिए। लास्ट मिनट में आपको बस केवल स्पीड देखना है। आपका एरर आ रहा है कि नहीं आ रहा है कोई मतलब नहीं है। शुरू में आप देखिए कि एरर ना आने पाए। लास्ट के मिनट में आपको एरर की कोई चिंता नहीं होनी चाहिए। आप एरर आए चाहे ना आए, आप केवल स्पीड पर ध्यान दीजिए। जितना खींच पाइए खींचिए जल्दी से जल्दी। लास्ट पॉइंट है दोस्तों, कंसंट्रेशन। टाइपिंग टेस्ट देते समय दोस्तों आपको कंसंट्रेट होने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है, क्योंकि कुछ लोग होते हैं कि काफ़ी ज़्यादा आवाज़ करते हैं टाइपिंग करते समय, जिससे आसपास वाले डिस्टर्ब होने लगते हैं और सोचते हैं कि बगल वाला बहुत तेज़ी से कर रहा है, मैं भी तेज़ करूं, या ये सब वगैरह। तो ऐसी चीज़ें आपको नहीं सोचनी है। आपको अपनी ही एक्चुअल स्पीड पर कार्य करना है, जैसा कि आप प्रैक्टिस करके गए थे। आपको ये नहीं देखना है बगल वाला कितनी तेज़ कर रहा है, 60 कर रहा है, 65 कर रहा है, उससे मतलब नहीं है। 35-40 आपकी जा रही है उतनी ही बहुत है, क्योंकि टाइपिंग जो होता है वो क्वालिफाइंग होता है, इसका नंबर नहीं जुड़ता है। तो 35 का रहेंगे, 35 के अबव रहेंगे तब भी क्वालिफाइड हैं, 45 के अबव हैं तब भी क्वालिफाइड हैं, 65 के अबव हैं तब भी क्वालिफाइड हैं। तो इसलिए केवल आपको अपने से मतलब रखना है, कंसंट्रेट रहना है। बगल वाला कितना भी तेज़ कर रहा है, खटपट कर रहा है, आवाज़ कर रहा है टाइपिंग करते समय, उससे आपको उधर देखना ही नहीं, उधर ध्यान ही नहीं देना है। आपको अपने से मतलब रखना है। तो दोस्तों, ये थी 5 इंपॉर्टेंट टाइपिंग टिप्स, जो कि आपको टाइपिंग टेस्ट देते समय ध्यान में रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है प्रेशर को झेलने के लिए। और उसके बाद फिर कुछ
पॉइंट्स हैं, डाउट्स हैं लोगों के, जिनको मैं क्लियर करना चाहूँगा। एक दोस्त ने कमेंट करके पूछा था कि क्या सर ये टाइपिंग पेपर दिया जाएगा उसमें से देखकर करना है या फिर कोई सॉफ्टवेयर रहेगा। तो दोस्त इसके लिए सॉफ्टवेयर का ही यूज़ किया जाएगा और हमेशा वही यूज़ किया भी जाता है। इसका रीज़न ये है दोस्तों कि MS वर्ड में अगर आप वर्ड को टाइप करते हैं उसमें कई छोटी छोटी ट्रिक्स आपको मिल जाती हैं जिससे आप एरर्स को अपने बचा सकते हैं। फॉर एग्जांपल मान लीजिए आपको लिखना है टाइपिंग मास्टर, ठीक है। तो टाइपिंग मास्टर लिखते समय आपसे टाइपिंग लिखने के बाद मास्टर MA की जगह ME प्रेस हो गया, तो आप उसको ME से मीटर कर दीजिए, तब भी वो डिटेक्ट नहीं कर पाएगा। टाइपिंग मीटर हो जाएगा, आप टाइपिंग मीटर लिख दिए, लिखना था टाइपिंग मास्टर। तो MS वर्ड क्या करता है, उसकी नज़रों में तो MS वर्ड की जो डिक्शनरी वहाँ पे अपलोड है उसकी नज़रों में तो टाइपिंग मीटर भी एक वर्ड है, टाइपिंग मास्टर भी एक वर्ड है, तो वो डिटेक्ट नहीं कर पाता है। तो इस चीज़ में दोस्तों कई छोटी छोटी ऐसे ट्रिक्स बड़ी होती चली जाती हैं। तो ऐसे में इसीलिए सॉफ्टवेयर का यूज़ सबसे ज़्यादा बेटर पड़ता है। तो इस वजह से वो सॉफ्टवेयर का ही यूज़ कराएगा, सॉफ्टवेयर पर ही आपकी टाइपिंग होगी। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी और आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल साबित होगी। तो इस वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलिएगा और साथ ही अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि मैं ऐसी ही वीडियोज़ लगातार लाता रहता हूँ। मिलते हैं अगली वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए बाय बाय।